सब्सक्राइब कीजिए हाउ टू चैनल को और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियो सबसे पहले देखने के। हेलो एंड वेलकम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। गाइस, मैंने अपने चैनल में इससे पहले दो इंटरेस्टिंग अनबॉक्सिंग किया था। एक था जो मेरा वायरलेस हेडफोन का था और दूसरा जो था वो है मेरा यूट्यूब के लिए। तो गाइस, आप लोगों ने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा होगा तो मैं आई बटन में दे दूँगा, तो आप वहीं से भी देख पाएंगे। तो गाइज़, आज मैं जो अनबॉक्सिंग करूँगा वो आपको पता चल गया होगा, डिस्क्रिप्शन में दिया है। मैंने Redmi Y2 का जो फर्स्ट सेल था 12 जून को, वो तभी मैंने ऑर्डर किया था। तो फाइनली मुझे मी की तरफ से वो पैकेज जो है मिल गया है। तो चलिए जल्द से जल्द इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं कैसा है फ़ोन, क्या है इसकी स्पेसिफिकेशन। तो बिना टाइम वेस्ट किए तो चलिए जल्द से जो है वो अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो पैकेजिंग जो है कुछ इस तरह से मिलता है। तो मैंने इसे EMI स्टोर से ऑर्डर किया था, तो मुझे EMI स्टोर से मिला है पैकेज, जैसे कि आप देख पा रहे हैं EMI। तो चलिए जल्दी से हम पैकेट को कट आउट कर लेते हैं और देखते हैं अंदर कैसे आता है। तो पैकेज को कट आउट कर लेते हैं। तो पैकेज कट आउट करने के साथ साथ ही अंदर मिल जाता है Redmi Y2। तो मैं EMI को एक ही फीडबैक देना चाहूँगा, जो आपका जो प्रोडक्ट है वो एक सिंपल सा PVC के बॉक्स में आया है, बॉक्स नहीं और PVC के पॉलीथीन में आया है। तो चांस रहता है कि जो मेन कंटेंट है जो फ़ोन वो डिस्प्ले जो है वो टूट जा सकता है या फिर कुछ भी। तो इसको अच्छे से फीडबैक लीजिए एंड पैकेजिंग जो है थोड़ा अच्छे से कीजिए। तो अंदर और कुछ नहीं मिलता है, अंदर सिर्फ फ़ोन था और जो इनवॉइस है वो इधर लगा के रखा हुआ है। तो इसे साइड में रखते हैं और आ जाते हैं मेन कंटेंट जो है फ़ोन पे। तो ऊपर की तरफ दिया हुआ है EMI का लोगो एंड इधर लिखा हुआ है इंडियाज़ नंबर 1 स्मार्टफोन ब्रांड। नीचे दिया है Redmi Y2 बाय Xiaomi। पीछे की तरफ कुछ हाईलाइट मिल जाता है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं जो फ्रंट कैमरा है वो है 16 मेगापिक्सल विथ LED फ्लैश। और बैक साइड में दो रेयर कैमरा है, एक है 12 मेगापिक्सल और दूसरा है 5 मेगापिक्सल। और डिस्प्ले जो है, डिस्प्ले मिलता है 5.99 इंचेस HD प्लस डिस्प्ले, जिसका एस्पेक्ट रेशियो है 80:9। एंड जो प्रोसेसर है वो है Qualcomm Snapdragon 625, जो रन करता है 40 नैनोमीटर के ऊपर। तो मैंने जो बेस वेरिएंट ऑर्डर किया है वो है 3GB 32GB डार्क ग्रे में। और साइड में कुछ नहीं दिया हुआ है, जस्ट Redmi Y2 लिखा हुआ है। और पीछे की तरफ कुछ ब्रांडिंग दिया हुआ है, कलर, स्टोरेज, MRP एंड मैन्युफैक्चरिंग डेट में कहाँ पे मैन्युफैक्चर हुआ है। और नीचे की तरफ कुछ नहीं है, साइड में भी कुछ नहीं। तो चलिए इसको जल्दी से कट आउट कर लेते हैं। तो जल्दी से जो पैकेजिंग है वो उसे खोल लेते हैं और देखते हैं कैसा कंटेंट है। तो ऊपर की तरफ कुछ कोई भी सील नहीं है, एक ही सील है, तो उसे भी काट लेते हैं। एंड बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं अंदर क्या मिलता है। बॉक्स को ओपन करने के साथ साथ ही आपको ऊपर में ही फ़ोन मिल जाता है। फ़ोन में कुछ हाईलाइटिंग दिया हुआ है जो बैक साइड में दिया था। और जो फ़ोन का वेट है बहुत ही लाइट वेट है, क्योंकि ये मेटल का फिनिश नहीं है। तो अंदर और क्या मिल जाता है तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। तो इस कंटेंट में कुछ मिलेगा अंदर, तो चलिए खोल लेते हैं इसको। तो अंदर मिल जाता है आपको एक पूरा वाइट सिलिकॉन का एक कवर है, बैक कवर
विजिबल वाइट के साथ। तो इसे भी साइड में रखते हैं। और मिलता है आपको कुछ क्विक स्टार्ट गाइड, बहुत ही छोटा सा, और एक वारंटी कार्ड। तो चलिए इसे भी साइड में रख देते हैं और देखते हैं और क्या मिलता है। तो मिलता है कि USB चार्जर और एक माइक्रो USB टू माइक्रो USB केबल जो चार्जिंग के लिए है, और मिल जाता है एक चार्जिंग अडेप्टर। तो आप देख पा रहे हैं चार्जर जो है वो एक नॉर्मल सा चार्जर है, 5 वोल्ट 2 एम्पेयर आप लोग देख पा रहे होंगे। और ऊपर दिया हुआ है Xiaomi का ब्रांड। तो इसे भी साइड में रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या मिलता है। बॉक्स में मिल जाता है एक छोटा सा सिम इजेक्टर पिन। तो चलिए इसे भी साइड में रखते हैं और आ जाते हैं मेन कंटेंट जो है फ़ोन। वो देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो आप लोग देख पा रहे हैं ऊपर से कुछ फिनिशिंग दिया हुआ है, और जो बॉडी है वो मेटल का नहीं है, वो फाइबर का है मेटल की फिनिश के साथ, और बहुत ही अच्छा दिख रहा है। देखने में कुछ इस तरह का है। और देख पा रहे हैं जो कैमरा दिया है वो वर्टिकली दिया हुआ है, ऊपर में मिलता है आपको, और सामने से कुछ इस तरह से दिखता है फ़ोन। जो हाइलाइटिंग बॉक्स के पीछे था वही हाइलाइटिंग इस फ़ोन के ऊपर जो रैपिंग दिया है उसके ऊपर है। साइड में कुछ नहीं मिलता, साइड में सिर्फ मिलता है एक सिम स्लॉट जो ट्रिपल सिम स्लॉट है, ड्यूल नैनो सिम और एक SD कार्ड लगाने वाला इस साइड में, और कुछ नहीं मिलता है। नीचे की तरफ मिल जाता है एक चार्जिंग पोर्ट, एक स्पीकर और एक माइक जो माइक्रोफोन की तरह काम करता है। तो जो एक माइक है, ये माइक है, और एक स्पीकर और एक माइक है। और इस साइड में मिल जाता है आपको वॉल्यूम रॉकर और पावर लॉक अनलॉक बटन या फिर पावर बटन। ऊपर की तरफ मिल जाता है आपको 3.5mm ऑडियो जैक का सपोर्ट और एक IR ब्लास्टर एंड सेकेंडरी माइक्रोफोन। तो चलिए जल्दी से रैप को जो है अनरैप कर लेते हैं और फ़ोन को जल्द से जल्द बूट कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं बैटरी कुछ बचा है कि नहीं। तो ऑन करने के साथ साथ आपको कुछ मिल जाएगा इस तरह का लोगो, MI बोलिए, मी बोलिए, कुछ भी, पावर्ड बाय एंड्रॉयड। तो जल्दी से फ़ोन जो है उसे बूट कर लेते हैं हम। फ़ोन जो है ऑन हो गया है और MIUI 9 के साथ आया है इन द बॉक्स। MIUI 9 जब ये लॉन्च किया था तभी MIUI 10 जो है वो इंडिया के लिए लॉन्च होगा ऐसा बोला था। तो चलिए जल्दी से फ़ोन का सेटिंग्स जो है कर लेते हैं। सॉरी, थोड़ा गलती हो गया। बैक इंग्लिश इंडिया, स्कीप। अभी तो फ़िलहाल मैं सब स्कीप कर रहा हूँ। जल्दी से मैं फ़ोन का देख लेता हूँ, कुछ भी फिंगरप्रिंट या फिर कुछ नहीं देता हूँ, डिफ़ॉल्ट रख देता हूँ इसे। तो सेटअप कंप्लीट होने का टाइम ले रहा है, तो सेटअप कंप्लीट होने के लिए रख देते हैं। तो गाइस फ़ोन जो है वो ऑन हो चुका है एंड कुछ इस तरह के साथ दिखता है। कुछ लगभग 2 से 3 मिनट, 1.5 से 2 मिनट लगा। तो अबाउट सेक्शन में जाते हैं, देखते हैं। तो फ़ोन जो है 8.0.1 ऑडियो के साथ इन द बॉक्स आता है। और देखिए यहाँ पर दिया हुआ है मी सिक्योरिटी जो लेवल पैच है वो 1 मई का है।
और MIUI वर्ज़न है 9.5 स्टेबल रोम। और जो स्टोरेज है वो 32 GB में अभी 22.99 GB अवेलेबल है, तो शायद इतना ही रहेगा, बाकी ऐप्स में है। और जो फ़ोन का वेट है बहुत ही लाइट वेट है, और MIUI का 9 का जो टिपिकल OS है कुछ इस तरह का ही है। तो चलिए कैमरा को ऑन करते हैं और देखते हैं कैसा फ़ोटो आता है। तो बैक कैमरा जो है वो 12 मेगापिक्सल का है। तो गाइज़ मैं कुछ पिक्चर क्लिक करूँगा और आपको दिखाऊँगा कैसा है कैमरा। आई होप गाइज़ आपको Redmi Y2 का अनबॉक्सिंग वीडियो अच्छा लगा। गाइज़ अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। गाइज़ इस Redmi Y2 के बारे में अगर आप लोगों को कुछ स्पेसिफिक चीज़ के बारे में जानना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए, मैं उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊँगा एंड आप लोगों को बताऊँगा। गाइस ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी नए नए इंटरेस्टिंग सा अनबॉक्सिंग लेके आ सकूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, बाय बाय।